सो है गाइस, आज जो वीडियो है आप लोग इस वीडियो में आप लोग को दिखाएंगे कि आपका अगर बोया का माइक अगर आप खरीदे हैं, वो बोया का माइक अगर आपका कैमरा में सपोर्ट नहीं कर रहा है, मतलब आपका फ़ोन में अगर सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो मैं आप लोगों को जो बताऊंगा वो आप लोग कीजिएगा तो आपका मोबाइल में जो कि सपोर्ट कर जाएगा। अगर आपका मोबाइल में अगर सपोर्ट भी करता है लेकिन आपका साउंड जो क्वालिटी है वो लो क्वालिटी का देता है, मतलब साउंड ज़्यादा हाईस्ट लेवल का नहीं देता है, वो भी मैं आप लोगों को सेटिंग करके बताऊंगा कि क्या सेटिंग करने से आपका जो वॉइस है वो हाईस्ट लेवल पर ज़्यादा सुनाई देगा। तो उसी के सेटिंग के बारे में बताऊंगा। अगर बोया का माइक अगर प्रॉब्लम कर रहा है तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में जो आप लोगों को बताऊंगा दो तरीके बताऊंगा। इन दो तरीके अगर आप लोग यूज करते हैं तो आपका बोया का माइक जो कि साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा देखने को आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ऐसा होता है कि बहुत सारे मोबाइल में बोया का माइक जो कि सपोर्ट नहीं करता है, सपोर्ट करवाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, एक कैमरा को डाउनलोड करना पड़ता है। जो कि आप अगर यूट्यूब वीडियोस को शूट करते हैं तो आपको एक कैमरा डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है ओपन कैमरा। आप लोग जानते होंगे और आप लोग ओपन कैमरा में शूट भी करते होंगे, लेकिन आपका जो कि वॉइस अच्छा नहीं देता है, लो क्वालिटी का वॉइस देता है, वो भी मैं एक सेटिंग बताऊंगा। अगर आप लोग ओपन कैमरा में अगर इस माइक को यूज करते हैं, अगर आपका साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं देता है, तो मैं अगले जो सेटिंग बताऊंगा, सेकंड वाला सेटिंग जो बताऊंगा आप लोगों को, वो आप लोग कर लीजिएगा तो आपका जो साउंड क्वालिटी हाई देने लग जाएगा। तो मैं आप लोगों को पहले बताता हूँ, अगर आप लोग ये कैमरा डाउनलोड नहीं किए हैं ओपन कैमरा, तो ओपन कैमरा में जाके ऑडियो सोर्स में जाके आपको एक्सटर्नल माइक को सेलेक्ट कर लेना है, जो कि आपके माइक को वो सपोर्ट करने लग जाएगा। दोस्तों आप अगर ओपन कैमरा यूज कर रहे हैं और आपका सेटिंग में एक्सटर्नल माइक सेट किया हुआ है सेटिंग में ओपन कैमरा में, तो भी अगर आपका जो है माइक का साउंड लो क्वालिटी दे रहा है, तो मैं आप लोग को जो अभी सेटिंग बताऊंगा वो सेटिंग आप लोग कीजिएगा। आपका साउंड जो कि हाई क्वालिटी रिकॉर्ड होने स्टार्ट हो जाएगा, जो कि आपका जो साउंड है वो पूरा साउंड सुनाई देगा। तो चलिए मैं उस सेटिंग को जल्दी से बताऊं। उस सेटिंग को बताने के लिए आपको मोबाइल में स्क्रीन पर जाना पड़ेगा। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले इस भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है रिंटू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रिंटू टेक्निकल। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। एक लाइक से मुझे बहुत ही अच्छा लगता है दूसरे वीडियो बनाने में, और एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर हेल्पफुल कंटेंट मेरे चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर दिखाता हूँ कि वो सेटिंग क्या है। वो सेटिंग आप लोग कर लेते हैं गारंटी 100% जो कि आपका बोया का माइक सपोर्ट करने लग जाएगा। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन पर सो है गाइस, तो आपका मोबाइल पर गूगल का इस तरह का आपका ऐप्स मिल जाएगा आपको। तो दोस्तों सभी का मोबाइल में आपको मिल जाएगा गूगल का एप्लीकेशन। तो आपको सिंपल सा क्या करना है, गूगल का एप्लीकेशन पर टैप करके रहना है थोड़ी देर। उसके बाद आपको ऊपर में आई बटन का ऑप्शन आएगा, तो आपको सिंपल सा उसमें क्लिक करना है, जो कि गूगल का ऐप इन्फो यहाँ से ओपन हो जाएगा। तो आपको सिंपल सा इसमें क्लिक करना है। आप यहाँ से देख सकते हैं ऐप परमिशन, तो उसमें आप लोगों को सिंपल सा क्लिक करना है ऐप परमिशन पर। तो जैसे उसमें क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा। फर्स्ट पर मिल जाएगा कैलेंडर, उसके बाद नीचे पे मिल जाएगा आपका कॉल लॉगिन, उसके बाद मिल जाएगा कॉन्टैक्ट, लोकेशन, फ़ोन, उसके बाद आपको मिल जाएगा SMS, और यहाँ पर मिल जाएगा आपको कैमरा, फाइल एंड मीडिया, और यहाँ सबको मिल जाता है माइक्रोफोन। तो इसमें आप लोग सिंपल सा क्लिक करना है, माइक्रोफोन पे आप लोग को सिंपल सा क्लिक करना है। जैसे इसमें क्लिक करेंगे तो आपका इस तरह का इंटरफेस आपको खुल के आ जाएगा। तो आपका अगर बोया का माइक अगर सपोर्ट किया है और आपका साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं दे रहा है, मतलब लो क्वालिटी का साउंड दे रहा है, तो आप देखिएगा कि आपका जो सेटिंग किया हुआ है इस पर सेटिंग किया हुआ है, डायना पर सेटिंग किया हुआ है। तो आपका वीडियो में इसीलिए साउंड क्वालिटी नहीं दे रहा है, क्योंकि डायना पर सेलेक्ट किया हुआ है। आपको सिंपल सा सेलेक्ट करना है, इसमें इस आइकन पर सेलेक्ट करना है अलाउ ऑल दी टाइम। इसमें अगर आप सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपका जो कि बोया माइक पूरा सक्सेसफुल काम करने लग जाएगा, जो कि आपका ऑडियो क्वालिटी बहुत ही हाई लेवल पर सुनाई देगा। तो आप लोग ये सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपका डायना पर किया है तो आपका साउंड क्वालिटी बहुत कम सुनाई देगा अपने वीडियोस पर। अगर आपका ये किया हुआ है तो आपका जो वीडियो है वो फुल साउंड आपका सुनाई देगा। जो आप अगर स्लो मोशन भी आप बोलेंगे तो आपका साउंड को पूरा तरीके से कैच करेगा बोया माइक। तो आपको इस आइकन पर सेलेक्ट कर लेना है। तो यही था दो सेटिंग आप लोगों को बता दिए, दोनों सेटिंग में से एक सेटिंग कीजिएगा तो आपका जो कि अपना बोया वाला माइक जो सक्सेसफुल सपोर्ट कर जाएगा। सो है गाइस, आप लोग को ये दो सेटिंग आप लोग को समझ में आ चुका होगा। ये दो सेटिंग आप लोग कर लेते हैं अपने मोबाइल में, तो आपका वॉइस जो कि है बहुत साउंड क्वालिटी आपको सुनाई देगा। तो इन दोनों सेटिंग आप लोग जरूर यूज कीजिएगा। अगर आपका साउंड में प्रॉब्लम हो रहा है, आपका साउंड अगर कम सुनाई दे रहा है, तो आप लोग ये दोनों सेटिंग आप लोग जरूर यूज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो को पसंद होगा। दोस्तों ये वीडियो लोग नहीं देखे तो ये वीडियो आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आप वीडियो देख सकते हैं। ये भी वीडियो नहीं देखे तो ये भी वीडियो आप देख सकते हैं। तो चलिए आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आज के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।